सब चेक करी आप जो पसंद करूँ आप मांस के दरकार बोली कहले भाई 1150 पैसा रख 1150 भाई देसी 30 टा सपरा साइज 20 सपरा साइज 10 हाँ मैं जानू ना मैं कहा तो ओजन करके पका अगर मत कहा मुझे भाई कहते मैं अलग आनी ये तुझे आसिक गाड़ी कले तू ओजन मार दो मत फोन कर हाँ बस मत गेम कला सकाळ धरा पड़ीगला पाठ कथा बाला वर्षा को छाड़ू भाई सब सारे ओरिजिनल लेने जाओ पूरा पूरा कहले जाए हम भी देखा बोला रे तू कौन कहनी मैं बोली मत ऑर्डर मिली तू कमे मुझे तुम पिला मटन कमे दे दे मत ना तो गालुआटा मुझे जाऊँ नहीं तू खाली कही हाँ अरे तो पिला छाड़ी मटन किले नहीं आसी मुझे कही 30 पैसा देवी हम दबुदी एक साइज गालुआटा तो तू कौन गालुआ अच्छा भाई हम डॉक्टर से बोली बोलते तुम मान मंदिर जाइए मोर 12 मास दरकार तो ठीक ना नहीं भाई जन देसी अच्छी भल देसी दादा आज हाँ आठ बड़े जगह माल अच्छी
7ଟା ଏପଟେ 2-4ଟା ଏପଟେ ଏମିତି ହେଇକି 8-10ଟା ଖଣ୍ଡେ ଆରପଟେ ଚାଲିଲା ମାଲ ରଖିଲାନି ସବୁ ଆଜ୍ଞା ଏପଟକୁ ଆଣିକି ରଖିଲା ତାଲା ଫାଲା ପକେଇଲା ଆଉ ମୁଁ ପିଇନି ନାଇଁ ଆରେ ମୁଁ ପିଇନି ହଁ ଭାଇ ଗୋଟେ ଯାଅ ନା ହଉ ନା ସାର୍ ବା ସୁନ୍ଦରୀ ନେଲେ ଚା କୋଉଟା ବାରିପଦା ଚା ସାର୍ ସୁନ୍ଦରୀ ନେଲେ ଦେଶୀ ସଞ୍ଜୟର? କହିଲେ ଖାଇବୁ ବୋଲି ସୁନ୍ଦରୀ ନେଇକି ଗଲେ ମାଲିକର ଦେଶୀ ଖାଇବେନି ଯେହେତୁ ଶୁଣିକି କୋଉଠି ଆଣିକି ରଖିଲା ପଡ଼ିବ ଇଏ